السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد على نعمة الإيمان والإسلام، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لائق الصد احترام صدر محترم معزز وباوقار علماء كرام، ملت کے ہونہار عزیز نوجوانوں، قوم و ملت کے عزت و سربلندی بزرگان دین، پردہ نشین خواتین اسلام اور عزیز بچوں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیدائش سے لے کر آپ کی وفات تک ایک کھلی کتاب ہے، اور آپ کی زندگی کا کوئی گوشہ لوگوں سے مخفی نہیں ہے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ رب العالمین نے ایسے انتظام کیا اور کائنات کا ایسا دستور اللہ تعالیٰ نے رکھا کہ بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے حالات اور بعد کے حالات دونوں جو ہیں محفوظ ہیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بلند اخلاق پہ فائز کیا، ایسے اخلاق کے مالک تھے کہ اللہ تعالیٰ کو خود کہنا پڑا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بلند اخلاق پر فائز ہیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاقی کریمانہ اور بلند پایا آپ کے جو کیریکٹر تھے، اس کیریکٹر سے نہ صرف آپ کے دوست آپ کے صحابہ متاثر ہوئے بلکہ آپ کے دشمن بھی جو ہے آپ کے اپنے بن گئے. مشہور واقعہ ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر سے لوٹ رہے تھے، راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھکاوٹ محسوس ہوئی. تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے اپنی تلوار درخت سے لگا کر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لیٹ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ لگ گئی، اتنے میں ایک شخص آیا، دشمن تھا، تلوار اٹھا لی اور کہا من یمنعک منی یا محمد. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہو گئے، کہا کہ اب کون آپ کو بچائے گا. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان سے کہا اللہ. یہ جواب سن کر اس کے ہاتھ سے جو تلوار نیچے گر گئی. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب بتاؤ تمہیں کون بچائے. بڑی ہی جو ہے یاس، مدد اور عفو در گزر کی نظروں سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس نے دیکھا. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کا رسول، اللہ وحدہ لا شریک، اکیلا معبود برحق، اس بات کی گواہی دیتے ہو؟ اس نے کہا میں اس بات کو نہیں مانتا، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کے خلاف کبھی نہیں آؤں گا. میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کے لیے اپنی زندگی قربان کر دوں گا. حدیث کے الفاظ آپ اٹھا کر دیکھ لیں. اس نے کہا کہ کبھی آپ کے آڑے نہیں آؤں گا، آپ کی مدد کروں گا، آپ کا تعاون کروں گا. اتنا ہی نہیں میرے بھائیوں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دوست و احباب تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کریمانہ اخلاق اور آپ کے بلند پایا کیریکٹر کو دیکھ کر اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کرتے تھے. مشہور ہے خبب بن عدی رضی اللہ تعالیٰ سولی پہ لٹکایا جا رہا ہے، پوچھا کفار مکہ نے پوچھا اے خبیب بتاؤ کیسا لگ رہا ہے تمہیں، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تم اپنے بیوی بچوں کے پاس واپس چلے جاؤ اور تمہارے اس جگہ پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹکایا جائے؟ خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کانپ اٹھے اور کہا اللہ کی قسم، قسم ہے رب کعبہ کی، رب کعبہ کی قسم، مجھے یہ بات بھی گوارا نہیں کہ میری وجہ سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے کانٹا بھی چوئے. تو میرے بھائیوں کہنا یہ ہے کہ جہاں ایسے جانثار محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، جو لوگ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے والے تھے، سکے کے دو پہلو ہوتے ہیں.
वहीं पर ऐसे लोग भी थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है जानी दुश्मन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत देना, तकलीफ पहुंचाना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस्मानी रूहानी हर तरह से आपको जो है तकलीफ और अज़ियत में डालना लोगों का जो है शेवा था। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से इसी चला आ रहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا। किसी तरह से तुमसे पहले जो भी नबी गुजरे जिन और इंसानों में से बाज जो है शैतान हमने नबी के दुश्मन बनाए और वो अपने मलम्मा सास बातों से लोगों को जो है नबी के खिलाफ भड़काते थे। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ही ऐसे शर पसंद और फितना अंगेज लोग थे जिनका बुनियादी मकसद प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करना, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक बात की जो है नफी करना, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कह रहे हैं उसकी मुखालफत करना, ये उनकी जिंदगी में दाखिल था। लेकिन दुनिया ने देखा, चश्मे फलक ने देख लिया कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जरूर चले गए, लेकिन आज 1450 साल बाद भी प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को और आपके इत्तेबा को लाजिम करा दिया जा रहा है, और जिन्होंने आपकी मुखालफत की और जिन्होंने आपको दबाने की और आपको खत्म करने की कोशिश की वो नीस व नाबूद हो गए। कि मोहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ क्या चीज है लौह कलम तेरे हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपनायत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिन्होंने जान दिया, आज हम उन्हें सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन के नाम से याद करते हैं, और जिन्होंने आपकी मुखालफत की हम उन पर लानत भेजते हैं। हजरत गिरामी, दो मिसालें देकर मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा। आप जानते हैं कि इस कायनात ने देखा कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी चचा अबू लहब, करीबी चचा अबू लहब, इसकी जिंदगी का बुनियादी और बड़ा मकसद था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है मुखालफत करना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजलील करना। अल्लाहु अकबर, ये जमीन कांप गई, आसमान रो पड़ा, ऐसी खतरनाक सजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस शख्स को दी। क्या आप जानते हैं, हाफिज इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह बिदाया और निहाया के अंदर इसके ताल्लुक से लिखा कि इसकी जिंदगी का मकसद था प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का इनकार करना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजलील करना, तौहीन रिसालत इसका मकसद था। अल्लाह ताला को ये बात कैसे मंजूर कि पूरी कायनात में अल्लाह ताला जिस नबी से, जिस मुहिब से अल्लाह ताला, जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन महबूब है, जिसे अल्लाह ताला इतना पसंद करता है, उस नबी की मुखालफत करने वाला कैसे बच सकता है। मौरखी ने जिक्र किया कि जंगे बदर के 3 रोज बाद इस शख्स को, अबू लहब को, एक बीमारी आ गई जो ताउन के मर्ज के मुआफिक जो है मर्ज था, जो बदन के अंदर जो मुख्तलिफ गुल्टियां निकल जाती। क्या हुआ, उसी मर्ज में वो अपने घर में मर गया। 3 रोज तक उसकी लाश जो है गलती सड़ती रही, कोई उठाने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। उसके बच्चों को बहुत ही शर्मिंदगी हुई, उसे अफसोस हुआ कि अगर हमने अपने बाप के लाश को, अबू लहब के लाश को उठाकर बाहर नहीं डाला तो लोग हम पर थूकेंगे, लोग हमें बुरा भला कहेंगे। लिहाजा लोगों ने, उसके औलाद ने उसी जगह पर जो है पत्थर और मिट्टी डालकर उसको ऐसी दफन कर दिया कि कहीं बीमारी आम ना हो जाए। इसी तरह से अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि बनू नज्जार का एक शख्स था, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर रहता, इस्लाम के अंदर था और कातिबीन वही में से था। वो सूरह आले इमरान और सूरह बकरा उसे बहुत अच्छी तरह से याद थी। क्या हुआ, यहूदियों के वरगलाने पर उस शख्स ने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गद्दारी की, कातिबीन वही में से वही लिखता था, फौरन मुर्तद होकर यहूदियों के पास भाग गया। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजाक और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो है बहुत सारी नाज़ेबा बातें उसने कही, यहूदियों को बहुत बड़ा शोशा मिल गया कि एक ऐसा शख्स जो नबी के पास रहता था और वही लिखता था। बहुत ज्यादा उस शख्स की अवभगत हुई, उसकी इज्जत और तकरीम की गई। लेकिन क्या हुआ, अल्लाह ताला ने अपने हबीब की मुखालफत करने वाले इस शख्स का क्या अंजाम किया, आप जानते हैं। मौरखी ने जिक्र किया है कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और मजाक उड़ाने की वजह से अल्लाह ताला ने उसे मौत दे दी बीमारी में। वो मर गया जरूर, यहूदियों ने उसे दफनाने की कोशिश की, दफना भी दिया। जब सुबह हुई तो देखा उसकी लाश बाहर पड़ी। सही वाकया मेरे भाइयों, सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन और तजलील करने वाला ये शख्स, अल्लाह ताला ने उसके लाश को जो है इसे बाहर रखा। 3 दिन तक इसी तरह से वो अमल दोहराते रहे और उसकी लाश वैसे ही रही। आखिर में लोगों ने क्या किया,
उसकी लाश को ऐसे ही छोड़ दिया। कहा हम नहीं इसे जो है इसके बीच आएंगे, ये बहुत बड़ा गुनहगार और मुजरिम है। और इतना ही नहीं मेरे भाइयों, जो शख्स हुक्म रसूल की मुखालफत करेगा अल्लाह ताला उसे इस दुनिया में ही जो है लोगों के लिए इबरतनाक अंजाम बनाएगा। आप जानते हैं सलमा बिन अकवा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मशहूर सहाबी रसूल कहते हैं कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बैठे हुए थे, इतने में खाना आया, सब खाना शुरू कर दिए। उसमें एक शख्स था जो अपने सीधे हाथ से खाने के बजाय उल्टे हाथ से जो है अपने बाएं हाथ से नहीं खा रहा था, बाएं हाथ से खा रहा था। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुल बियमीन, अपने सीधे हाथ से खाओ, दाएं हाथ से खाओ। उसने तकब्बुर से कहा ला अस्ततु, मैं नहीं खा सकता। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ला अस्ततुअत, कभी तू ताकत ना रखे। रावी हदीस कहते हैं कि मैंने देखा वो जिंदगी भर अपने हाथ को मुंह पर ले जा सका। ये प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का जो है इनकार करने का अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर लोगों के लिए इबरतनाक सजा उसे दी। मेरे भाइयों, तौहीन रिसालत या प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात का इनकार करना ये बहुत ही बुरी बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا। के हक और सीधा रास्ता वाजे हो जाने के बाद जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करे क्या होगा? अहले ईमान के रास्तों से वो बदल जाए तो अल्लाह ताला उसे जहन्नम रसीद कर देगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा फलयहज़रिल लदीना युखालिफूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, कि लोगों को डरना चाहिए, लोगों को खौफ खाना चाहिए जो हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करते हैं, जो हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी नहीं करते, आपके हुक्म के खिलाफ वर्जी करते हैं। ऐसे लोगों को डरना चाहिए। किस बात से डरना चाहिए? हम तो सिर्फ हम फितना अल्लाह ताला उनकी जिंदगी को आजमाइशों में मुबतला ना कर दे, अल्लाह ताला उन्हें उन पर दर्दनाक अजाब नाजिल ना कर दे। हजरात गिरामी, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाना ये जिंदगी है और सुन्नत का छोड़ना ये लानत का मौजी है। मुस्तदरक अल हाकिम की सही हदीस है जिसे अहमद शाकिर रहमहुल्लाह ने सही तरह दिया सभी इसको। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके से कहा सित्तुल लअनतुहुम व लअनहुमुल्लाह व कुल्लु नबिय्यिन, छह लोग ऐसे हैं जिस पर मैंने लानत की है, अल्लाह ताला की लानत है उस पर और तमाम अंबिया किराम की लानत है। उसमें से आखिरी में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा व तारिकु सुन्नती, मेरी सुन्नत का छोड़ने वाला लानत का मुंशी, मेरी सुन्नत को जो शख्स छोड़ेगा, मेरी सुन्नत को जो पसे पुश डालेगा, वो अल्लाह ताला की रहमत उसकी बरकत और उसके खैर बरकात से वो दूर हो जाएगा, अल्लाह ताला की लानत है उस पर। अल्लाहु अकबर। जरा अंदाजा कीजिए मेरे भाइयों, हमारे जिंदगियों में हमने अपनी जिंदगियों में सुन्नत की कितनी ज्यादा मुखालफत कर दी। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अगर ऐलान हम छोड़ते हैं कि अल्लाह ताला का डर नहीं, फलयहज़रिल लदीना युखालिफूना अन अम्री, डरना चाहिए उन लोगों को जो हमारी सुन्नत को झुठलाते हैं, जो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इनकार करते हैं। हजरत गिरामी, यहां समझने की बात है कि बहुत सारे लोग जब उनसे कहा जाए कि सुन्नत के मुताबिक ये काम करो, अगर उनसे कहा जाए कि सुन्नत के मुताबिक ऐसा करो, अगर उनसे कहा जाए कि सुन्नत के मुताबिक ऐसा हुक्म है, तो क्या कहते हैं? क्या अभी तुम्हें सुन्नत सुन्नत हमेशा हो? अल्लाहु अकबर। ये जुमला बोलने से पहले उन्हें जमीन में धस जाना जो गवारा होना चाहिए, लेकिन ये जुमला जो अपनी जुबान पे लाना नहीं चाहिए। बहुत सारे लोगों को खासतौर पर हम देखेंगे मेरे भाइयों, शादी ब्याह के मौके पर जब उनसे कहा जाए ये सुन्नत के खिलाफ वर्जी है, ऐसा मत कीजिए, आप सुन्नत के मुताबिक दीनदारी को तरजीह दीजिए, दीनदारी के मुताबिक आप शादी ब्याह के रस्म रिवाज को कीजिए, तो क्या कहते हैं? सुन्नत, अगर सुन्नत को देखेंगे तो सारे रिश्तेदार छोड़कर चले जाएंगे। सुन्नत को अगर देखेंगे तो कोई भी लड़का वहां लड़की से शादी नहीं करेगा। मैं आपको बताता हूँ सुन्नत की पैरवी करने से इस दुनिया के अंदर कितने फायदे होते हैं। अल्लाह अकबर। सिर्फ एक वाकया बताता हूँ मेरे भाइयों। सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा हम प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे, उतरे में एक बहुत ही मशहूर मारूफ सहाबी जिनका नाम आपने सुना होगा जलीब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जलीब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये एक सहाबी थोड़े शक्ल सूरत में उतने हुस्न और उतने जो है जमील नहीं थे, उतने खूबसूरत नहीं थे, थोड़ी शक्ल सूरत जो है उनकी अजीब थी। अंसारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल में शादी करना चाहता हूँ।
प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक अंसारी सहाबी बैठे हुए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाया और कहा, तुम अपनी बेटी इस सहाबी को दे दो, तुम अपनी बेटी इस सहाबी को दे दो। सहाबी ने कहा, मुर्तजा घर में मशवरा कर लेता हूँ, घर में बात कर लेता हूँ। सहाबी गए, जाके कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रिश्ता भेजा है फला फला जलील नाम के सहाबी। बीवी ने कहा कि शक्ल सूरत के एतबार से अच्छा नहीं है, इनका करो। बेटी खड़े होकर सुन रही थी, बेटी ने कहा अपने बाप और माँ बाप से दोनों खिताब करते, अतुरीदून अन तुरद अला अमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदफउनी फइन्नहु लम युदयअनी। क्या तुम दोनों चाहते हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत करो? क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह ताला के हुक्म को जो है रद्द कर दो? नबी का हुक्म अल्लाह का हुक्म, जिस चीज ने नबी ने मेरे लिए इंतखाब किया वो चीज बेहतर होगा, क्योंकि मुझे यकीन है, मेरा ईमान है कि जो अल्लाह ताला के लिए जीता है, जो नबी के हुक्म को मान ले, वो कभी भी जाया नहीं होगा। अल्लाह अकबर। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस लड़की की बात, ईमान अफरोज इस कदर ईमानी बात सुनकर प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दिया, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ देते हुए कहा कि परवरदिगार तू इसे मालोमाल कर दे, परवरदिगार तू इसे फरामानियां अता फरमा, और कहा वला तजअल अलैहा आयशन कद्दन कद्दा, परवरदिगार कभी जिंदगी में इस पर मुसीबत और तकलीफ ना आए। क्या हुआ? रावी हदीस कहते हैं कि इस दुआ के बाद, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के बाद, पूरे मदीने के अंदर सबसे ज्यादा खर्च करने वाले और सबसे ज्यादा मालदार यही सहाबी इन्हीं का घराना था। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान ली। आज देखते हैं मेरे भाइयों, दीनदारी की वजह से शादी ब्याह रस्म और रिवाज करो तो नहीं करते लोग खिलाफ वर्जी करते हैं। अलगर्ज कहना ये है मेरे भाइयों कि जिंदगी के बहुत सारे मामलात ऐसे आजकल हमारे हैं जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफ वर्जी हो रही है। अल्लाह ताला ने कहा इन्नल्लज़ीना युदूना रसूलल्लाह, के जो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं, उन्हें तकलीफ देते हैं, अल्लाह ताला ने क्या कहा? अअद्दल्लाहु लहुम अज़ाबन अलीमा, अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है, अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के लिए जहन्नम का अजाब तैयार कर। दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने कहा वमन यअसिल्लाहु व रसूलहू फक़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना, के जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करे और दूर की गुमराही में जा पड़ा, वो यकीनन जो है जिंदगी की खैर और बरकात हर चीज से महरूम हो गया। हज़रत इकरामी कहना यह है कि आज हमारे मुसलमानों की इज्तिमाई ज़िल्लत और रुसवाई हो, या मुसलमानों की इनफिरादी जिल्लत और रुसवाई हो, माली एतबार से हम कमजोर हैं, या फिर फाइनेंशियल तौर पर हम जो है हर तरफ जो है फ्रॉड और धोखे के शिकार हो रहे हैं, इस सब चीजों का रीजन और कारण जो है सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ना, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करना, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को बस पुश डालना, नजरअंदाज करना, ये सबसे बड़ा रीजन है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? मुस्नद अहमद की सही रिवायत है, इस हदीस को भी अहमद शाकिर रहमतुल्लाह ने सही करार दिया। क्या कहा? جعلت الذلة والصغار على من خالف أمري, अल्लाह ताला ने जिल्लत रुसवाई, अल्लाह ताला ने अपनी फिटकार लानत उन लोगों पर कर दी है जो मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी करे, जो मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी करे, मेरी सुन्नत के मुताबिक जो जिंदगी ना गुजारे, ऐसे लोगों पर लानत है। मेरे भाइयों, गैर छोड़िए, आपने 2012, 2004 और इसी तरह से खरीफ खरीफ के वाकयात भी सुने होंगे कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कैसे कैसी गुस्ताखाना कार्टून फला फला चीजें लोगों ने बनाई, ये दुश्मन है, इन्हें मालूम नहीं प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के बारे में। लेकिन एक मुसलमान होकर आज उसके लाइफ स्टाइल कैसी है, आज उसकी जिंदगी गुजारने के तौर तरीके कैसे हैं, आज उसके उठना बैठना कैसा है, ये सब चीजें अगर आप देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि उसमें यकीनन 95% जो है हमारे जो है प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम मुखालफत कर रहे हैं, सुन्नत की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने खबरदार करते हुए कहा फल यहज़रिल्लज़ीन युखालिफून अन अम्री, ऐसे लोगों को खबरदार हो जाना चाहिए, ऐसे लोगों को डरना चाहिए। आज लोगों को किसी चीज का बासो लिहाज नहीं, लुट गई दौलत ईमान हमें एहसास ही नहीं, लुट गई दौलत ईमान हमें एहसास ही नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का हमें कुछ बास भी नहीं। हज़रत गिरामी, हमें चाहिए कि हम अपनी ज़िंदगी का मुलाहज़ा करें, अपनी ज़िंदगी में झांकें, हम देखें कि ज़िंदगी के किस किस जो है जगह पर हम नाकाम हो रहे हैं। आज दुश्मन हम पर मुसल्लत है, आज हर तरफ से हम मुसलमान जो है ज़ुल्म सितम के पहाड़ और ज़ुल्म सितम के मसाइल उन पर जो है पूरी तरह से आया और वाज़े। सबका रीज़न, सबसे बड़ा कारण मैं समझता हूँ हदीस का तलब इल्म होने के एतबार से सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को तर्क करना है, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है जाने अनजाने में जो हम मुखालफत कर रहे हैं, ये सब चीजों की वजह से एक मुसलमान अज़िल्लत और रुसवाई वाली जिंदगी गुजार रहा है। हज़रत इकरामी, आखिरी बात बता कर मैं अपनी बात को खत्म करूंगा।
सवाल ये पैदा होता है कि चाहे दुश्मन प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ वर्जी करे यानी तौहीन रिसालत करे वो, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में जो है मुख्तलिफ किस्म के आयत और नकाइस निकाले, या एक मुसलमान प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ वर्जी करता है, रीजन क्या है, कारण क्या है, रीजन क्या है मेरे भाई? सबसे बड़ा रीजन और कारण क्या है? ला इल्मे जहल। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कहा लो अरफ्तहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लअहबबतहु, लो अरफ्तहु लअहबबतहु, कि अगर तुमने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान लिया तुम उनसे मोहब्बत करने लगोगे, कभी उनके खिलाफ वर्जी नहीं करोगे, कभी उनके खिलाफ जाओगे नहीं। अगर तुमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जान लिया जैसे जानना चाहिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ लिया जैसे पढ़ना चाहिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत को जैसे जानना है वैसे अगर तुमने जान लिया तो अल्लाह ताला की रहमत और बरकतों का नुज़ूल तुम पर शुरू हो जाएगा, फिर कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है तुम मुखालफत नहीं करोगे। लिहाजा मेरे भाइयों मुझे कहना है कि यही सच्चा दीन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत ही सच है, ये सबको मालूम है लेकिन अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते। लिहाजा हमारा सबसे पहला कदम ये होना चाहिए, अक्सर लोगों को देखेंगे आप किसी भी दीन धर्म और मजहब के ताल्लुक से आपको जानना है तो उसके मानने वालों को देखा जाता है, किसी भी दीन धर्म के ताल्लुक से अगर आपको जानना है तो उसके मानने वालों को देखा जाता है। लिहाजा दुनिया वाले आज हमारी तरफ देख रहे हैं, दुनिया वाले मुसलमानों की तरफ देख रहे हैं, दुनिया वाले मुसलमानों की तरफ देख कर क्या कहते हैं, मुस्लिम इज द बेस्ट पीपल ऑफ द वर्ल्ड, इस्लाम इज द बेस्ट पीपल ऑफ द वर्ल्ड, इस्लाम जो है दुनिया का सबसे अच्छा मजहब है, लेकिन मुसलमान सबसे जो है जलील और सबसे जो ऐसे हरकत करने वाला है जो दुनिया में सबसे ज्यादा बदतर है, ऐसी बात कहने पर लोग मजबूर हो रहे हैं। लिहाजा मेरे भाइयों अगर हम सही मानों में प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करना चाहते हैं तो सबसे बेहतरीन जरिया है कि हम जो है अपने आमाल से, अपने सीरत से, अपने किरदार से, अपने गुफ्तार से, अपने हर अमल से प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है तालीमात को आम करें, अपनी ज़िंदगी में नाफिज करें, तब चलकर प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की जो मुखालफत आजकल हो रही है वो नहीं होगी और लोग जो है प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरतों को जानेंगे, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरतों को पढ़ेंगे, सुनेंगे और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत से लोग बचेंगे। अगर हमने अपने आप को एक आइडियल मुसलमान और नमूना बनाकर उम्मत के सामने, कौम के सामने पेश नहीं किया तो यही लोग कल हमारे गिरेबान को पकड़ेंगे और कहेंगे अल्लाह ये मुसलमान मेरे बाजू रहता था, इसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के सिलसिले मुझे बताया नहीं, इसलिए मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की। लिहाजा मेरे भाइयों हम पर लाजिम बनता है कि पहले हम जो है दीनी लिहाज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करें, पैरवी करें, अपने आप पर जो है दीन को फिट करें, तब चलकर जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मानों में मुखालफत होने से हम बचा सकते हैं। सिर्फ जज्बात में आकर व्हाट्सएप पे मैसेज करके, सिर्फ जो है पेपर्स निकाले, सिर्फ जो है पंपलेट सब निकाल कर एहतजाज करने से ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से जो मुखालफत हो रही है उससे रोका नहीं जा सकता जब तक कि खुद हमारे अंदर तब्दीली ना हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं इन्हीं बातों पर दुआ करते हुए अपनी बात को खत्म करता हूँ कि परवरदिगार हमें सही मानों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और फरमानबरदारी करने वाला बना दे, सही मानों में सच्ची मोहब्बत करने वाला हमें बना दे, परवरदिगार हमें जब तक इस दुनिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने वाला बनाकर इस दुनिया में जिंदा रख और साबित कदम रख, और जब हमारा खात्मा हो तो इस दीन हनीफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन पर हो, तौहीद पर हो। अल्लाहुम्मा आमीन व आखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीम।